दोस्तों नमस्कार। आज हम एक ऐसे ऐप के बारे में बात करेंगे जो डीजल लोको पायलट के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसमें एचएचपी लोको, एलके लोको एंड डीएमओ के बारे में बहुत कुछ दिया हुआ है। यहाँ से बहुत कुछ जानकारी प्राप्त कर सकते हैं हम इन तीनों लोकों के बारे में। तो आइए दोस्तों हम शुरू करते हैं इस ऐप को किस प्रकार से यूज करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे। मैं इंग्लिश में टच करूँगा। जैसे इंग्लिश में टच करूँगा तो अगला पेज ये खुल के सामने आएगा। यहाँ से आई एग्री, नीचे वाला मैं सहमत हूँ इससे, इस पर जैसे ही क्लिक करूँगा तो यहाँ पे हमारे सामने लोको के प्रकार खुल के आ गए हैं, एचएचपी लोको, एलके लोको और डीएमओ। सबसे पहले हम एचएचपी लोको पे क्लिक करेंगे। एचएचपी लोको पे जैसे मैंने टच किया तो मेरे सामने ये वाला इंटरफेस खुल गया है, ये वाला पेज सामने खुल गया है। इसमें आप 6 ऑप्शन देख रहे हैं। ट्रेवल बाय कैटेगरी, इक्विपमेंट लोकेशन, सर्च बाय ट्रेवल नेम, ट्रेवल्स बाय फॉल्ट नंबर, सिस्टम्स, इम्पोर्टेंट प्रोड्यूसर एंड इंट्रैक्शन। ये 6 ऑप्शन इसमें दिए हुए हैं। 6 ऑप्शनों की अपनी अपनी भूमिका है। सबसे पहले हम ट्रेवल बाय कैटेगरी ऑप्शन को टच करते हैं। जैसे मैंने टच किया सामने कैटेगरी के अनुसार ट्रेवल खुल के आ गई है। अभी हमें एयर ब्रेक सिस्टम फॉल्ट के संबंध में जानना है। तो एयर ब्रेक सिस्टम फॉल्ट पे जैसे ही क्लिक करूंगा ऐसे ही ये अगला पेज खुल के सामने आया है। नंबर 1 पे हम जैसे चेक, इनमें से आप सभी को एक एक करके और रीड कर सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं सभी ट्रबल्स के संबंध में। सबसे नंबर 1 पे जो दिया हुआ है MR1 लो एंड सेफ्टी वाल्व ब्लोइंग, इस पे जैसे ही क्लिक करूंगा तो देखिए ये इंटरफेस सामने खुल के आ गया। प्रॉब्लम नंबर 1 पे आप देख रहे हैं एक्शन टू बी टेकन बाय एएलपी को क्या करना है इसके संबंध में। ऐसे ही आप प्रत्येक ट्रबल के बारे में इससे जानकारी ले सकते हैं एयर ब्रेक के संबंध में। तो दोस्तों हम प्रत्येक में इसी प्रकार देखेंगे। इक्विपमेंट लोकेशन जैसे ही मैंने टच किया तो देखिए यहाँ से मैं सर्च कर सकता हूँ इक्विपमेंट ले शाफ्ट के बारे में, गवर्नर ले शाफ्ट के बारे में जानकारी लेना चाहता हूँ मैं। तो गवर्नर ले शाफ्ट मैं यहाँ पे जैसे ही लिखूंगा देखिए सेकंड नंबर पे आ गया है। मैंने GO लिखा है, इतने में सेकंड नंबर पे आ गया गवर्नर ले शाफ्ट। आप जिस भी इक्विपमेंट्स के बारे में लोकेशन लेना चाहते हैं वो इसमें टाइप करिए और मैंने जैसे ही चढ़ाया है तो देखिए ये अगला इंटरफेस खुल के सामने आ गया। शो इमेज पे जैसे ही टच किया देखिए मेरे सामने ये खुल के आ गया है। इसमें इसकी लोकेशन को बताया गया हुआ है। यहाँ पे आप देख रहे हैं गवर्नर ले शाफ्ट कहाँ पे लगा हुआ है, ये एक एरो के द्वारा लिख के बताया गया है। इसी प्रकार आप जिस भी इक्विपमेंट्स की लोकेशन चाहते हैं वो इस पर टाइप करिए और सर्च करिए, वहाँ ये मिल जाएगा। उसी के नीचे आपको लोको लेफ्ट साइड और राइट साइड दिया हुआ है। तो मैं लोको लेफ्ट साइड को टच करता हूँ। जैसे मैंने लोको लेफ्ट साइड टच किया तो लोको की एक इमेज खुल के सामने आई। लोको पे जहाँ पे भी मैं टच करूँगा वहाँ की ये पोजीशन बताएगा। मैं अभी जैसे इंडियन रेलवे लिखा हुआ है यहाँ पे टच करता हूँ तो इंजन रूम, ये इंजन रूम है। देखिए मेन जनरेटर रूम पर टच किया। इस प्रकार जहां पे भी आप लोको की बॉडी पर टच करेंगे उस स्थान की ये आपको लोकेशन बताएगा। इस प्रकार आप इसकी यहां से लोकेशन के बारे में जानकारी ले सकते हैं। सर्च बाय ट्रेवल नेम, यहाँ पे ट्रेवल नेम सर्च करिए ऊपर और नीचे जैसे आप उसको सर्च करेंगे वो आपके सामने खुल के आएगा। ट्रेवल फॉल्ट नंबर, यदि आपके पास में ट्रेवल फॉल्ट नंबर है, EMD लोको है, सीमेंस लोको है, मेदा सिंगल कैब लोको और मेदा डुअल कैब लोको, सभी का अलग अलग दिया हुआ है। इस प्रकार मैं EMD लोको पे जैसे क्लिक करता हूं तो आप जैसे इसमें फॉल्ट नंबर डालेंगे जो EMD लोको पर आप जैसे वर्क कर रहे हैं और उस समय यदि कोई फॉल्ट आया तो उसके आप नंबर को डालिए और वो आपके सामने खुल के आएगा। जैसे 368 में डाल देता हूँ 368 और 100 फॉल्ट नीचे लिखा हुआ है। इस पर जैसे क्लिक करूंगा तो फॉल्ट के संबंध में देखिए ये आपको देगा TCC1 फेल्ड टू बी एक्नॉलेज। ये आपको उसके संबंध में देगा क्या एक्शन करना है, ये भी आपको इसमें साथ में ये दिखाएगा। इस प्रकार आप इस ऐप को यूज करें अच्छे से। इस ऐप को आप कहाँ से प्राप्त करेंगे ये मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा इस ऐप का लिंक, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं और आप इसको प्ले स्टोर से, मोबाइल के प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं डीजल TSD के नाम से। वो मैं आपको वीडियो के अंत में बता दूंगा कौन सा वाला ऐप है, कैसे डाउनलोड करना है वो भी मैं आपको बता दूंगा। सिस्टम्स, अगला ऑप्शन हम देखते हैं सिस्टम। जैसे सिस्टम पे क्लिक किया तो सारे सिस्टम खुल के आ गए। फ्यूल ऑयल सिस्टम, ल्यूब ऑयल सिस्टम, कूलिंग वाटर सिस्टम, कंप्रेसर्ड एयर सिस्टम, CCV ओवरव्यू और टर्बो एयर सिस्टम। तो फ्यूल ऑयल सिस्टम पे जैसे मैंने क्लिक किया तो देखिए फ्यूल ऑयल सिस्टम का एक फिगर मेरे सामने खुल के आ गया है। इस प्रकार आप फ्यूल ऑयल सिस्टम का पूरा फिगर देख सकते हैं।
इसी प्रकार सभी सिस्टम्स के आप फिगर्स देख सकते हैं। लोको पायलट के लिए बहुत महत्वपूर्ण ऐप है। इंपॉर्टेंट प्रोड्यूसर इंस्ट्रक्शन, इस पर जैसे क्लिक करूंगा तो ये बहुत बड़ा ऑप्शन, इसमें एक फिर से 6 ऑप्शन खुल के आएंगे हमारे सामने। ऑपरेशन प्रोड्यूसर, एयर ब्रेक, सेल्फ टेस्ट, ट्रैक्शन मोटर आइसोलेशन, रिसाइकलिंग टेस्ट, प्रोड्यूसर, स्पीड सेंसर आइसोलेशन के संबंध में, इन्हीं सभी के बारे में आप इसमें जानकारी ले सकते हैं। एयर ब्रेक सेल्फ टेस्ट, ऊपर से सेकंड नंबर को जैसे मैंने क्लिक किया, एयर ब्रेक सेल्फ टेस्ट का खुल के आ गया है। और सभी लोगों का अलग अलग टाइप से आप देख सकते हैं किस प्रकार करना है। एयर ब्रेक सेल्फ टेस्ट, ईएमडी लोको पे जैसे क्लिक किया तो पूरा प्रोसेस खुल के सामने आया है। दोस्तों इस स्क्रीन पे आप देख रहे हैं ऊपर और नीचे दोनों तरफ रेड एरो के निशान दिखाई दे रहे हैं। तो आप जैसे जैसे इन पे एरो के निशानों पे क्लिक करोगे ऐसे ऐसे ये और आगे बढ़ता जाएगा। किस किस प्रकार के पेज आपके सामने खुल के आएंगे वो पूरा प्रोसेस इसमें दिखाया गया है। बाई स्क्रीन प्रोसेस दिखाया गया है सभी का। देखिए ऊपर और नीचे दोनों तरफ एरो दिखाई दिए हैं हमें। राइट साइड में ऊपर की तरफ है, सॉरी लेफ्ट साइड में ऊपर की तरफ है, जबकि राइट साइड में नीचे की तरफ कोने पर आपको ये एरो दिखाई दे रहे हैं। इन पे जैसे आप क्लिक करेंगे ऐसे इस पर लिखा हुआ है स्क्रीन के सामने आपको क्या प्रोसेस देना है और कैसे आगे बढ़ना है, वो आप पूरी जानकारी इसमें से ले सकते हैं। इस प्रकार एयर ब्रेक सेल्फ टेस्ट, एयर ब्रेक के संबंध में पूरी जानकारी इसमें दी हुई है। इस प्रकार आप प्रत्येक ऑप्शन को इसमें से जांच कर सकते हैं, देख सकते हैं किसमें कैसे लीकेज टेस्ट का, अभी लीकेज टेस्ट करना है तो लीकेज टेस्ट पे क्लिक करिए। लीकेज टेस्ट की पूरी प्रक्रिया इसमें आपको दर्शाई हुई है, यहाँ से आप देखें और लीकेज टेस्ट की जानकारी ले सकते हैं। इस प्रकार आप एचएचपी लोको की पूरी जानकारी इस ऐप से पा सकते हैं। ऐसे ही लोको एल्को लोको के बारे में जानकारी लेनी है तो आप सेकंड नंबर जहां एल्को लोको लिखा हुआ है ये एक इमेज भी दी हुई है, यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे एल्को लोको के संबंध में आपको जानकारी मिल जाएगी। जैसे हमने एचएचपी लोको की जानकारी ली थी उसी प्रकार हम इसमें एल्को लोको की जानकारी ले सकते हैं। उसी प्रकार डीएमयू पे जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए डीएमयू पे आपको ये इस प्रकार जानकारी उपलब्ध करवाई है। इलेक्ट्रिक ट्रबल्स पे जैसे क्लिक करिए, जो इंजन की आपको ट्रबल आ रही है, इंजन नॉट क्रैंकिंग, तो नंबर 1 पे आप क्लिक करेंगे। इंजन नॉट क्रैंकिंग के जो भी महत्वपूर्ण वो हो सकती है प्रॉब्लम्स वो दी हुई है ट्रबल शूटिंग। आप ये ट्रबल शूटिंग करें यदि इंजन नॉट क्रैंकिंग, क्रैंक नहीं कर रहा है, आप जिसमें भी क्लिक करेंगे उस ऑप्शन के बारे में ये आपको पूरी जानकारी उपलब्ध करवाएगा। तो लोको पायलट के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण ऐप है। दोस्तों आइए अब हम चलते हैं इस ऐप को आप कहां से डाउनलोड करेंगे, तो वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। इस ऐप का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और आप प्ले स्टोर से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक से तो आप डाउनलोड कर ही लेंगे। चलिए हम प्ले स्टोर से दिखाते हैं, प्ले स्टोर में से आप इस ऐप को किस प्रकार डाउनलोड करेंगे। दोस्तों ये मैंने अपने मोबाइल का प्ले स्टोर खोल लिया है। मोबाइल के प्ले स्टोर पे जैसे ऊपर सर्च फॉर ऐप एंड गेम जहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे जैसे आप डालेंगे, यहाँ पे डालिए डीजल TSD, सेकंड नंबर पे मेरे डाला हुआ है, आप टाइप करिए DI। मैंने यहाँ पे डीजल TSD से डाला है सर्चिंग में और अब मैं इसको सर्च पे करता हूँ। जैसे देखिए मैंने सर्च पे किया तो ये सामने खुल गया। नंबर 1 पे आपको दिखाई दे रहा है डीजल लोको ट्रबल शूटिंग। आप इस ऐप पे क्लिक करिए और इसे इंस्टॉल करिए। आप यहाँ पे जो इंस्टॉल लिख के आ रहा है यहाँ पे इंस्टॉल क्लिक करिए। जैसे यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे तो ये इंस्टॉल होगा। मैं थोड़ा लंबा है, इस वीडियो को पॉज कर देता हूँ यहाँ पे जब तक ये डाउनलोड होता है। दोस्तों इस प्रकार ये लगभग हमारा ऐप अब डाउनलोड होने को जा रहा है। देखिए ये जैसे पूरा डाउनलोड होता है तो पहले इंस्टॉल होगा। इस प्रकार आपके मोबाइल में जैसे इंस्टॉल होगा तो ये इंस्टॉल हो गया है। अब हम इसे नीचे से आप देख रहे हैं राइट साइड में नीचे ओपन लिखा हुआ है, यहाँ से ओपन करते हैं तो कुछ हमसे ये मंजूरी मांगता है, यहाँ से हम ओके करेंगे। ओके करने के बाद में इस प्रकार आपके सामने खुलेगा ये। तो देखिए जिन जिन का इसको डेवलप करने में सहयोग रहा है ऐप का, उनके सभी के नाम से ऑफिसर्स एंड इंजीनियर्स जो भी हैं सभी के नाम आपके सामने एक एक करके आएंगे। आप सभी को नाम को आने दीजिए। जैसे ही नाम आते हैं आपके सामने ये वाला इंटरफेस खुल के सामने आएगा। यदि आप इसको डायरेक्ट ओपन करेंगे, आप ये नाम नहीं देखना चाहते हैं तो ये इंटरफेस खुलता है। नीचे स्किप दिखाई दे रहा है, यहाँ पे स्किप पे
क्लिक करिए और इसकी पे क्लिक करने के बाद में ये इंटरफेस आपके सामने डायरेक्ट खुलेगा। यहाँ से आप लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे, आई एग्री करेंगे, लोगो आपके सामने खुल के आएंगे। लोगो जैसे आपके सामने खुल के आएंगे, यहाँ से आप देख सकते हैं जैसे मैंने HHP लोगो खोला। इसमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण मुझे लगा है दोस्तों ट्रिपल फॉल्ट नंबर के साथ में यहाँ से हम यदि रनिंग में काम कर रहे हैं और ट्रबल आ गई है तो लोगों को खड़ा करके और आप इस ऐप को बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। अभी मैं मेदा डुअल कैब लोकोज, जब भी कोई ट्रबल आती है तो फॉल्ट उसमें साथ में होता है, आप फॉल्ट कोड डाल दीजिए, ये आपको उस ट्रबल के संबंध में पूरी जानकारी देगा। सो फॉल्ट नंबर डाल दिया है, सो फॉल्ट जैसे ही डाला तो देखिए आपके सामने आ गया फिल्टर ब्लोअर मोटर सर्किट ब्रेकर इज नॉट क्लोज, और क्या करना है वो भी आपके सामने दिया हुआ है। इस प्रकार आप इस ऐप को यूज करें। यदि कोई परेशानी आती है तो इस वीडियो को कमेंट्स बॉक्स में अवश्य कमेंट करें, हम आपकी सहायता पूरी करेंगे। ये ऐप आपकी सहायता के लिए। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, इस वीडियो को कमेंट्स बॉक्स में अवश्य कमेंट्स करें और वीडियो को लाइक अवश्य करें। थैंक दोस्तों, धन्यवाद। दोस्तों ये मैंने अपने मोबाइल का प्ले स्टोर खोल लिया है। मोबाइल के प्ले स्टोर पे जैसे ऊपर सर्च फॉर ऐप एंड गेम जहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे जैसे आप डालेंगे, यहाँ पे डालिए डीजल TSD, सेकंड नंबर पे मेरे डाला हुआ है, आप टाइप करिए DI। मैंने यहाँ पे डीजल TSD डाला है सर्चिंग में, और अब मैं इसको सर्च पे करता हूँ। जैसे देखिए मैंने सर्च पे किया तो ये सामने खुल गया। नंबर 1 पे आपको दिखाई दे रहा है डीजल लोकोज ट्रबल शूटिंग। आप इस ऐप पे क्लिक करिए और इसे इंस्टॉल करिए। आप यहाँ पे जो इंस्टॉल लिख के आ रहा है, यहाँ पे इंस्टॉल क्लिक करिए। जैसे यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे तो ये इंस्टॉल होगा। मैं थोड़ा लंबा है, इस वीडियो को पॉज कर देता हूँ यहाँ पे जब तक कि ये डाउनलोड होता है। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो